गुड़िया और उसकी मम्मा टूनी चिड़िया घर पर बैठी हुई थी कि तभी दरवाजे पर दस्तक होती है। गुड़िया दरवाजा खोलती है। सामने अपनी नानो को देखकर गुड़िया तो बहुत खुशी से चीख पड़ती है। नानो! अरे मेरी नानो! मम्मा मम्मा देखो, नानो आई है। मेरी गुड़िया। मैं अपनी गुड़िया बेटी से बहुत उदास थी। गुड़िया अपनी नानो को घर के अंदर लाती है। गुड़िया बेटी, ये लो पैसे और जल्दी से कबूतर चाचा की दुकान से आधा लीटर दूध लेकर आओ। गुड़िया मेरी बेटी, जल्दी आना दूध लेकर, मैं बहुत थकी हुई हूँ। माँ, मैं आपको चाय के साथ सर दर्द की भी गोली दे दूंगी, फिर देखना सर का दर्द मिनटों में दूर हो जाएगा। गुड़िया अपनी बाल्टी लेकर कबूतर चाचा की दुकान से दूध लेने चली जाती है। रास्ते में गौरी कौवी का घर था। उसका शरारती बेटा जग्गू कौवा घर के बाहर ही बैठा हुआ था। जब गुड़िया जग्गू के घर के सामने से गुजरने लगती है तो जग्गू उसे रोक लेता है। जग्गू, मुझे जाने दो, मेरी नानो आई है, मुझे दूध लेकर जल्दी घर जाना है। अरे अरे गुड़िया, दूसरी तरफ से गुजरो। मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि हमारे घर के सामने वाले रास्ते से ना गुजरा करो। अरे ये तो रास्ता है, सभी बच्चे इसी रास्ते से गुजरते हैं। मम्मा मम्मा जल्दी बाहर आएं, देखें टूनी चिड़िया की बेटी हमारे घर के सामने से गुजर रही है। जग्गू की मम्मा तो जग्गू से भी 2 कदम आगे थी। वह बाहर आती है। तेरी चोटी मरोड़ दूंगी मैं, चल चल वापस हो और दूसरे रास्ते से जा। मम्मा ने कहा है कि किसी झगड़ालू पक्षी से उलझकर समय नहीं बर्बाद किया जाता, वरना मैं यहीं से गुजर कर दिखाती। ऐसा कहते हुए गुड़िया दूसरे रास्ते से चली जाती है। अंकल, ये लो पैसे और मुझे आधा लीटर दूध दे दें। कोई आया है क्या बेटा? क्या अंकल, इस समय तो मेरी नानो आई है। फिर कबूतर गुड़िया को बाल्टी में दूध डाल देता है। पैसे रहने दो बेटी, और अपनी मम्मा से कहना कि कबूतर चाचा शाम को आपके नानो से मिलने आएगा। गुड़िया दूध लेकर खुशी खुशी वापस आती है। गुड़िया बेटी फिर रास्ते में खेलने लग गई होगी, आपको इतनी देर क्यों हो गई थी? मम्मा, वो काले कौवे मुझे अपने घर के पास से नहीं गुजरने दे रहे थे, इसीलिए मुझे देर हो गई। फिर गुड़िया की मम्मा टूनी और गुड़िया की नानो के लिए चाय बनाती है और उसे सर दर्द की दवा भी देती है। दूसरे दिन गुड़िया की नानो गुड़िया को 10 रुपए देती है। जाओ बेटी, जाकर पकोड़े खा लो। नानो मैं तोता अंकल की दुकान से पकोड़े आपके लिए भी लाऊंगी, आपको बहुत पसंद आएंगे। तोते अंकल के पकोड़े गुड़िया लेने जाती है। वो तोते अंकल की दुकान से पकोड़े लेती है। वो आधे पकोड़े खा लेती है और आधे पकोड़े अपने नानो के लिए घर लेकर जाती है कि रास्ते में फिर से शरारती कौवा गुड़िया को रोक लेता है। इस लिफाफे में क्या है? तुम्हें क्या, और फिर मैं क्यों बताऊं तुम्हें? मुझे पता चल गया है, खुशबू तो चाचा मिट्ठू के पकोड़े की आ रही है। ऐसा कहते हुए जग्गू गुड़िया से पकोड़े छीन लेता है। गुड़िया तो रोने लग जाती है। गंदा गंदा है, तुम हर समय मुझे ही क्यों तंग करते हो? किसी और से जाकर पंगा लो। मगर जग्गू कौवा तो वहाँ से भाग जाता है। चुप कर जाओ बेटी, मैं नहीं उन कौवों से लड़ सकती, वह बहुत बुरे हैं। मगर उस जग्गू ने दोनों पकोड़े मुझसे छीन लिए। गुड़िया बेटी, तुम चिंता ना करो, अब हम दोनों मिलकर उस शरारती कौवे को सबक सिखाएंगे। गुड़िया अपनी नानो के साथ चील की दुकान पर जाती है मिठाई लेने। नैनो आज तो जग्गू कौवा याद ही करेगा। देखती जाओ बेटी, वो जग्गू कौवा अब दोबारा तुमसे कोई चीज छीन कर नहीं खाएगा। चील दीदी, हमें 10 रुपए की जलेबी दे दो। गुड़िया की नानो चील से 10 रुपए की जलेबी लेती है और उस पर लाल मिर्ची डालती है। थोड़ी और नानो, थोड़ी और डालो। यह मिर्ची बहुत तीखी थी, जो एक बार चख लेगा 2 दिन तक उसके मुंह का स्वाद कड़वा ही रहेगा। फिर गुड़िया और नानो उसकी जग्गू के घर के रास्ते से जाती है। जग्गू देखो, गुड़िया और उसकी नानो आ रही है।
मम्मा, मैं अभी रोकता हूँ गुड़िया को और उसकी नानों को। और जग्गू जाता है, फिर गुड़िया का रास्ता रोक लेता है। गुड़िया, गुड़िया, ये खाने वाली चीज मुझे दे दो। जग्गू कौए, बेटा आप ऐसे रोज करते हो मेरी गुड़िया को तंग, ऐसे ना किया करो। मैं बहुत तेज उड़ सकता हूँ और जलेबी छीनकर भाग जाऊँ। तुम मुझे पकड़ नहीं सकती हो। अगर नहीं विश्वास तो देख लो। ऐसे जग्गू गुड़िया के हाथ से लाल मिर्ची वाली जलेबी छीनकर भाग जाता है। जग्गू की मम्मा दूर बैठी हंस रही थी। जग्गू दूसरे पेड़ पर बैठकर जलेबी खाने लगता है। नानो, नानो, अब पता चलेगा इसे। हाय हाय मम्मा, मेरी तो जुबान। मम्मा, मेरी जुबान जल गई। मम्मा, ये जलेबी बहुत कड़वी है, बहुत कड़वी। जलेबी छोड़कर जग्गू तो भागता है और जाकर नदी से पानी पीता है, मगर उसके मुंह की जलन तो कम नहीं हो रही थी। मैं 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 फिर कभी गुड़िया की जलेबी नहीं छीनूंगा। उसकी तो गुड़िया बच्ची बहुत तेज हो गई है। अब मैं उससे कभी कोई चीज नहीं छीनूंगा। फिर गुड़िया और उसकी नानो हंसती हुई घर चली जाती है। गुड़िया बेटा, कहाँ गई थी अपने नानो के साथ? कहाँ गई थी बेटा? मैं अपनी नानो दोस्त के साथ जग्गू से बदला लेने गई थी ना। फिर वो दोनों हंसने लगती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मम्मा चिड़िया और पापा चिड़ा आज बहुत खुश है क्योंकि उनके अंडे से बच्चा निकल आया था। मम्मा चिड़िया सभी पक्षियों के घर मिठाई लेकर जाती है। चिड़िया बहन, ये मिठाई किस खुशी में है? हरियाली, मेरे अंडे से बच्चा निकल आया है और आज हम बहुत खुश हैं। हरियाली चिड़िया को बधाई देती है और फिर चिड़िया वहाँ से चली जाती है। कबूतर और गौरी के घर भी चिड़िया मिठाई देती है। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं। कुछ दिनों बाद मम्मा चिड़िया थोड़ी परेशान हो जाती है। कुकू के पापा, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे हमारे बच्चे के पंख बहुत कमजोर हैं। ये तुम्हारा वहम है। जैसे जैसे हमारा बेटा बड़ा होगा, पंख मजबूत होते जाएंगे। मम्मा, मेरे पंखों में दर्द है और टांगे भी बहुत कमजोर हैं। कुकू बेटा, आप बहुत बनते हो। आपकी मम्मा तो ऐसे ही बोल देती हैं। आप खुद को कमजोर ना समझो। फिर कुछ दिनों बाद मम्मा चिड़िया और पापा चिड़ा अपने बेटे को साथ लेकर ऊंचे पेड़ की तरफ जाते हैं। ऊंचा पेड़ वो था जहाँ जंगल के सारे पक्षी अपने बच्चों को उड़ना सिखाया करते थे। फूलों की टोकरी में रखे हुए मम्मा और पापा अपने बेटे को लेकर ऊंचे पेड़ के पास पहुँच जाते हैं। गौरी बहन, आप यहाँ क्या कर रही हो? मैं अपने बेटे को उड़ना सिखाने के लिए यहाँ लेकर आई हूँ। आज पहली बार मेरा बेटा उड़ना सीखेगा। और हम भी अपने बेटे को उड़ना सिखाने के लिए यहाँ लेकर आए हैं। पहले मैं आई हूँ, अब पहले मैं अपने बेटे को उड़ना सिखा लूँ, फिर तुम बाद में सिखाना। चिड़िया ऐसे कहते हुए गौरी कौवी को अपने बेटे से कहती है, पहले मैं आई हूँ, मैं अपने बेटे को उड़ना सिखा लूँ, बाद में तुम सिखा लेना। ऐसे कहते हुए गौरी कौवी अपने बेटे से कहती है, पहले लंबी सांस लो बेटे जग्गू, और फिर अपने पंख फैलाकर आहिस्ता आहिस्ता हवा में तैरना शुरू करो, और जब नीचे जाने लगो तो अपने पंख को पूरी ताकत से फड़फड़ाना। आप चिंता ना करें मम्मा, मैं ये सब अच्छे से करूँगा। और फिर जग्गू लंबी सांस लेता है और हवा में कूद जाता है। वह हवा में तैरता हुआ थोड़ा आगे, थोड़ा नीचे नीचे जाता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता हवा में उड़ने लगता है। मम्मा आ जाए, मम्मा आ जाए, आप भी मेरे पीछे पीछे जाएं। गौरी कौवी भी अपने बेटे के पीछे पीछे खुशी खुशी चली जाती है। यह सब बहुत जल्दी जल्दी होता है।
कुकू बेटा, देखो जग्गू ने भी पहली बार में उड़ना सीख लिया है। अब हमारा बेटा भी ऐसे हवा में उड़ेगा। कुकू बेटा, आपको मालूम है ना कि कैसे उड़ना है? हाँ मम्मा, पहले लंबी सांस और फिर अपने पंख हवा में फैलाकर आहिस्ता आहिस्ता तैरना है। फिर कुकू हवा में कूदता है, मगर वह आगे बढ़ने की बजाय सीधा जमीन की तरफ गिरने लगता है। इधर कुकू के पापा, मेरा बेटा देखो ना, नीचे गिरा जा रहा है। तब तक पापा चिड़िया समय लगाए बिना ही तेजी से नीचे उड़ते हुए अपने बेटे के नीचे आकर उसे अपने ऊपर बिठा लेता है। पापा चिड़िया फिर से अपने बेटे को ऊंचे पेड़ पर लेकर जाता है। कुकू बेटा, देखो तुम्हारे सामने जग्गू कौवे ने उड़ना सीखा है। क्या तुम नहीं चाहोगे कि आप भी हवा में उड़ना सीखो? पापा, मेरे पंख मेरा साथ नहीं दे रहे हैं। जब मैं अपने पंख हवा में फैलाता हूँ तो थक जाता हूँ। कुकू के पापा, आज हम घर वापस जाते हैं। बाकी का काम हम कल फिर से करेंगे। मम्मा चिड़िया और पापा चिड़ा फिर से अपने बेटे को फूलों की टोकरी में रखकर अपने घर लौट जाते हैं। शाम को गौरी कौवी उसके घर आती है। चिड़िया, क्या तुम्हारे बेटे ने उड़ना सीख लिया है? नहीं गौरी बहन, मेरे बेटे के पंख है ना, वो थक जाते हैं। तुम ऐसा करो, इसके पंखों पर गरम पट्टी बांधो और इसे घर से बाहर ना निकलने देना, क्योंकि धूप से बचाना होगा। और फिर तुम अपने बेटे को फिर से कोशिश कराना, देखना तुम्हारा बेटा उड़ सकेगा। गौरी चली जाती है और मम्मा चिड़िया अपने बेटे के पंखों पर पट्टी बांध देती है। पापा चिड़िया भी भोजन लेकर आ जाता है। कुकू की मम्मा कुकू के पंखों पर पट्टी क्यों बांधी है? अरे, गौरी कौवी ने बताई थी। उसी ने कहा था कि पट्टी पंखों पर बांध देना और उसे धूप में नहीं निकलने देना। इसके बाद तुम्हारा बेटा उड़ सकेगा, इसलिए मैंने ऐसा किया है। अच्छा ठीक है। मम्मा, पट्टी से मेरे पंखों में दर्द होने लगा है। ऐसे ही दिन गुजर जाते हैं। मम्मा चिड़िया और पापा चिड़ा फिर से अपने बेटे को ऊंचे पेड़ पर लेकर जाते हैं, मगर आज भी वह उड़ नहीं पाता। वो जैसे ही छलांग लगाता है, नीचे गिरने लगता है। पापा चिड़िया फिर से अपने बेटे को उठा लेता है और बहुत निराश होकर वह फिर से अपने घर लौट आते हैं। घर में कुकू की नानो आई हुई थी। आप सब कहाँ गए हुए थे बेटा? माँ, कुकू को उड़ना सिखाने के लिए हम ऊंचे वाले पेड़ पर गए थे, मगर कुकू इस बार भी उड़ नहीं सका। अरे, किसी डॉक्टर को दिखाया है क्या? नहीं माँ, अभी तक तो नहीं दिखाया। गौरी कवि ने कहा था कि इसके पंखों पर पट्टी बांध दो और उसे धूप में नहीं निकलने देना। बेटी, ये सब घरेलू टोटके आजमाने से पहले हमें जरूर किसी डॉक्टर से मिलना चाहिए। हो सकता है कुकू में किसी विटामिन की कमी हो। तो फिर हम आज ही कुकू को बुलबुल डॉक्टर के पास लेकर जाते हैं। फिर मम्मा और पापा चिड़िया फूलों की बनी हुई टोकरी उठाते हैं जिसमें कुकू बैठा हुआ था और वो बुलबुल डॉक्टर के पास लेकर जाते हैं। आप तो ऐसे ही परेशान हैं। आपके बेटे में विटामिन डी की कमी है। इसे दिन में 2 घंटे धूप में बिठाया करो। हर रोज दूध दिया करो और अंडा दिया करो। ऐसा करने से विटामिन डी की कमी पूरी हो जाएगी। मगर गौरी कवि ने कहा था कि इसे धूप में नहीं निकलने देना। अरे, वो क्या डॉक्टर है? ऐसे ही घरेलू टोटके आजमाने से कई पक्षी सारी जिंदगी के लिए अपाहिज हो जाते हैं। कोई भी मामला घर पे ऐसा हो तो सबसे पहले डॉक्टर से मिलना चाहिए। हम शर्मिंदा हैं बुलबुल डॉक्टर, ये हमारी ही गलती है कि हम पहले आपके पास नहीं। माँ, आपने ठीक ही कहा था। कुकू में विटामिन डी की कमी है, फिर तो इसे दूध अंडा देना ही होगा। हाँ माँ, इसे हर रोज 2 घंटे धूप में भी बिठाना होगा। फिर मम्मा चिड़िया और पापा चिड़ा उस दिन के बाद हर रोज अपने बेटे को 2 घंटे के लिए घर के बाहर धूप में लेकर बैठने लगे। पापा चिड़िया अपने बेटे के लिए अंडा भी लेकर आता था और मम्मा चिड़िया कबूतर की दुकान से दूध लेकर आती थी। 5 दिन ही हुए थे कि कुकू खुद में बहुत ताकत महसूस करने लगा था। मम्मा, चलें?
कहाँ बेटा? मम्मा ऊंचे पेड़ की तरफ। मुझे महसूस हो रहा है कि अब मैं उड़ सकूंगा। मेरा बेटा जरूर उड़ेगा। मम्मा और पापा चिड़िया अपने बेटे को ऊंचे पेड़ पर लेकर जाते हैं। कुकू लंबी सांस लेता है और छलांग लगाता है, मगर आज तो कुकू नीचे जाने की बजाय पूरा पंख फैलाकर ऊपर ही बढ़ता जाता है। और फिर थोड़ी देर बाद कुकू अच्छे से उड़ने लगता है, जिसे देखकर मम्मा चिड़िया और पापा चिड़ा बहुत खुश होते थे। पापा चिड़िया अपने बेटे को नीचे नीचे और मम्मा चिड़िया अपने बेटे के ऊपर ऊपर उड़ने लगते हैं, मगर कुकू उन दोनों से आगे निकल जाता है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि कोई भी बीमारी हो या कोई भी प्रॉब्लम हो तो सबसे पहले डॉक्टर से मिलें, ना कि घरेलू टोटके करें, क्योंकि डॉक्टर तो हमेशा से ही हमें बेहतर गाइड कर सकते हैं। आपका धन्यवाद। रानू चिड़िया ने खून पसीने की कमाई से अपनी बेटी को खूब पढ़ाया लिखाया, लेकिन दुखों का पहाड़ तो उस दिन टूटा जब गुड़िया को कहीं नौकरी नहीं मिली। गुड़िया बेटी, स्कूल की पढ़ाई का खर्चा तो मैंने संभाल लिया, लेकिन बेटा कॉलेज की पढ़ाई का खर्चा मेरे से अब नहीं संभाला जा रहा है और मुझ पर बहुत कर्जा हो गया है। सोचा था जब तेरी नौकरी लगेगी तो सब चुटकियों में निपटा दूंगी। मम्मा, दिल छोटा ना करें। क्या हुआ जो मुझे यहाँ नौकरी नहीं मिल पा रही? मैं कल दूसरे शहर जाऊंगी, हो सकता है वहाँ नौकरी जरूर मिल जाए। रात का समय था, ऐसे बातें करके मम्मा और बेटी सो जाती हैं। अगले दिन गुड़िया दूसरे शहर जाने के लिए तैयार हो गई थी, लेकिन वो अपनी मम्मा से एक भी रुपया नहीं मांग सकती थी, क्योंकि उसे पता था कि घर पे एक भी रुपए नहीं है। वो घर से बाहर निकल रही थी कि तभी रानू चिड़िया उसे पीछे से आवाज लगाती है। गुड़िया, गुड़िया बेटी, दूसरे शहर जा रही हो, यही कुछ रुपए ले जाओ। मम्मा, घर में तो एक भी रुपया नहीं था, इसलिए मैं मांग नहीं सकी थी। ये क्या मतलब, इतनी दूर जा रही हो, ऐसे ही जाओगी क्या? ये लो, कुछ पैसे ले लो, अब आराम से जाना। और हाँ, अच्छे से इंटरव्यू देना, मैं ऊपर वाले से दुआ करूँगी। ऐसे कह के उसकी माँ उसे समझाती है और फिर गुड़िया चली जाती है। इधर मम्मा चिड़िया काम करने का फैसला करती है। वो मिट्ठू तोते के घर जाती है। हाँ हाँ, बोलो चिड़िया, क्या काम है? और देखो, मेरे पास रुपए पैसे नहीं है, कल ही कालू सेठ से उधार पैसे लेकर आया हूँ। नहीं नहीं मिट्ठू भैया, मैं तुमसे पैसे लेने नहीं आई हूँ, मैं तो बल्कि काम की तलाश में आई हूँ। आपकी नज़र में कोई काम हो तो मुझे बता दें, क्योंकि घर में पैसों की बहुत तंगी है। चिड़िया, जब मैं कालू सेठ के घर गया था तब उसकी पत्नी बोल रही थी कि उसके घर में एक काम वाले की जरूरत है, तो आप वहाँ चली जाएं। मम्मा चिड़िया ने कभी झाड़ू पोंछे का काम नहीं किया था, लेकिन अपने घर की स्थिति को देखकर वो कालू सेठ का दरवाजा खटखटाती है। घर की मालकिन गौरी कवि दरवाजा खोलती है। क्या बात है गरीब चिड़िया, तुम यहाँ क्यों आई हो? मैम साहब, वो मुझे खबर मिली थी आपको झाड़ू पोंछे वाले की सख्त जरूरत है, तो बस मैं काम के लिए आई हूँ, कृपया मुझे काम दे दें। हाँ हाँ हाँ, ये बात सही, काम वाली की तो बहुत जरूरत थी। अच्छा ठीक है, तो फिर अंदर आजा, आजा आजा, अंदर ही आजा, मैं तुझे काम बताती हूँ। गौरी चिड़िया को घर के अंदर ले जाती है और उसे घर के सारे काम समझा देती है। मैम साहब, आपने जो भी बताया मैं सब कर लूंगी, लेकिन मेरी तनख्वाह क्या होगी? तनख्वाह? तनख्वाह तो ऐसे पूछ रहे हैं जैसे सरकारी नौकरी लगी हो। वो मिल ही जाएंगे जो सब काम वालियों को मिलते हैं, सिर्फ 3,000। समझ रही हो, 3,000 ही देते हैं हम। गौरी के कड़क स्वभाव को देखकर मम्मा चिड़िया तो कुछ नहीं बोलती। ठीक है मैम साहब। अच्छा ठीक है, तो फिर अब काम पे लग जाओ। मुझे काम करने में बड़ी दिक्कत आ रही थी, इसलिए मैंने काम वाली रख ली। फिर मम्मा चिड़िया गौरी कौवी का सारा काम करती है। वो झाड़ू लगाती है, बर्तन साफ करती और पोछा भी लगाती है। चिड़िया, महीने की 15 तारीख को ही पैसे मिला करेंगे, बीच बीच में मुझे परेशान ना करना, वरना मैं काम से हटा दूंगी। सुन लिया? ठीक है, मुझे सब मंजूर है मैम साहब। मम्मा चिड़िया जब घर से निकल जाती है, वो रास्ते में बहुत चिंता कर रही थी
गुड़िया भी आ गई होगी। मैं उसे झाड़ू पोछे के बारे में कुछ नहीं बताऊंगी, वरना मेरी गुड़िया खामखा उदास होगी। वह नौकरी को लेकर पहले से ही चिंता में रहती है। ऐसे सोचते हुए मम्मा चिड़िया घर पहुंच जाती है। गुड़िया उसका इंतजार कर रही थी। मम्मा मम्मा आप आ गई? कहाँ गई थी मम्मा? मैं कब से आपकी राह देख रही थी। ये सब छोड़ गुड़िया, और यह बता तुझे नौकरी मिली या नहीं? गुड़िया उदास हो जाती है। मम्मा चिड़िया तो समझ ही जाती है। अब ज्यादा चिंता मत कर, जब नौकरी मिलनी होगी तब मिल जाएगी। अब तू हाथ मुँह धो ले, मैं तेरे लिए खाना बनाती हूँ। ऐसे ही हालातों में कुछ समय बीत गया था कि गुड़िया को कहीं भी नौकरी नहीं मिलती। मम्मा चिड़िया छुप छुप करके गौरी के घर काम करने जाती। एक दिन गुड़िया की मुलाकात अपने स्कूल के छोटे बच्ची लड़के से होती है, जो मोमोज का ठेला लगाए हुए था। गुड़िया तो उसके ठेले पर ही रुक जाती है। मानू चिड़े, आपने तो इंजीनियर का कोर्स किया था, फिर ये ठेला क्यों लगाया? मैं कुछ समझी नहीं। गुड़िया, मैं नौकरी का कई साल इंतजार किया, लेकिन कहीं भी नौकरी नहीं मिली। घर में पैसों की बहुत तंगी थी, इसलिए जब मैंने ये ठेला लगाया तो मेरे दिन ही बदल गए। मैं अब चाहकर भी किसी और नौकरी नहीं करना चाहता। हाँ, ये तो सच है मनु चिड़े, मैं भी नौकरी का इंटरव्यू देकर थक चुकी हूँ, और मेरी मम्मा पर पढ़ाई का कर्जा भी बहुत है। तो मैं भी सोच रही हूँ क्यों ना मैं किसी चीज का ठेला लगा लूँ। हाँ गुड़िया, ये आपने बहुत अच्छा सोचा। आप कोई ठेला ही लगा लें, आखिर नौकरी कब तक तलाशती रहोगी? गुड़िया को मनु चिड़ी की बात ठीक लगती है। वो घर जाकर अपनी मम्मा से ठेला लगाने की बात करती है। मम्मा, मैं पानी पूरी का ठेला लगाऊंगी, मैंने फैसला कर लिया है। गुड़िया बेटी, मैंने आपको कितना पढ़ाया लिखाया कि मेरी बेटी अफसर बनेगी, लेकिन अब क्या करूं? आपकी किस्मत में तो कुछ और ही लिखा है। ठीक है बेटी, आपके मन में जो हो वो आप करें, मैं बहुत खुश हूँ। फिर गुड़िया अगले दिन से पानी पूरी का ठेला लगाना शुरू करती है, और गुड़िया के जान पहचान वाले उसका खूब मजाक उड़ाते हैं। गुड़िया सबको नजरअंदाज करके तो दूसरी तरफ कुछ बच्चे बहुत अच्छा बोलते। ये देखो बीटेक पानी पूरी वाली गुड़िया, इस बच्चे के गोलगप्पे खाते हैं, बेचारी की बिक्री हो जाएगी। गुड़िया, हमारे लिए जल्दी से पानी पूरी खिलाओ। ठीक है अंकल जी, मैं अभी सबको खिलाती हूँ। गुड़िया कबूतर और उसके दोस्तों को गोलगप्पे खिलाती है। तभी दूसरे पंछी भी आ जाते हैं। गौरी, ये देखो बीटेक पानी पूरी वाली, चलो चलो थोड़े मजे लेते हैं इससे। बीटेक पानी पूरी वाली, और क्या कर रही हो आजकल? अरे वाह, तुम तो गोलगप्पे का ठेला लगाए हो। अरे ओ बीटेक पानी पूरी वाली चिड़िया, जरा एक एक गोलगप्पे जरा हमें भी लगा दो, देखते हैं तेरे गोलगप्पे का स्वाद कैसा है। ये स्वादिष्ट है भी या नहीं, या फिर तेरी पढ़ाई की तरह ये भी बेकार है। गुड़िया कुछ नहीं बोलती, उन्हें चुपचाप गोलगप्पे खिला देती है। वो बीटेक पानी पूरी वाले के ताने सुन सुनकर थक चुकी थी। मेरे ठेले का कोई नाम नहीं है, वो अच्छा होगा कि मैं बीटेक पानी पूरी वाली इसी पे लिखवा दूं। और वैसे भी सब मुझे इसी नाम से बुलाते हैं, हम ये नाम तो बहुत अच्छा रहेगा। गुड़िया ऐसे ही करती है, वो बीटेक पानी पूरी वाली ठेले पर लिखवा देती है। अब तो गुड़िया के गोलगप्पे खाने दूर दूर से पक्षी आने लगे थे। वो बीटेक पानी पूरी वाले के नाम से जो मशहूर हो जाती है। अब उसकी दिनों दिन हजारों की कमाई होती थी। वो बहुत खुश थी। मम्मा यह देखें, अब मुझे नौकरी की कोई जरूरत नहीं है, और अब हम आपका भी काम जाना बंद करवा देंगे, क्योंकि मेरा ठेला ऊपर वाले के दिए से अच्छा चल रहा है। ये ले मम्मा, आज मेरी बिक्री पूरे 4000 रुपए की हुई है, और अब दिन पे दिन बढ़ती ही रहेगी, क्योंकि दूर दूर के पक्षी आते हैं मेरे गोलगप्पे खाने। मम्मा चिड़िया तो 4000 लेकर बहुत खुश थी। वो समय के चलते सबका कर्जा चुका देती है, और फिर झाड़ू पोछे का काम भी करना बंद कर देती है। ऐसे ही उनके लगातार दिन बदलते जाते हैं, और वो जंगल के सबसे अमीर पंछी बन जाते हैं। प्लीज प्यारे दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका धन्यवाद। एक घने जंगल में गौरी गौवी अपने बेटे जग्गू के साथ रहती थी।
के आस पड़ोस में किसी भी पक्षी का कोई घोंसला नहीं था, क्योंकि वो अकेले रहना पसंद करती थी। कोई भी पक्षी उसके पड़ोसी पेड़ पर आकर घोंसला बनाने की सोचे तो गौरी कौवी उसे वहाँ से भगा देती थी। वह किसी भी पक्षी को वहाँ अपना घोंसला बनाने के लिए नहीं देती थी। फिर एक दिन वहाँ हरिया तोता एक पेड़ पर अपना घोंसला बनाने लगता है। तभी गौरी कौवी उससे कहती है, ओ मोटी चोंच वाले तोते, यहाँ पर तिनका इकट्ठा क्यों कर रहे हो? मुझे पता है तुम यहाँ घोंसला बनाना चाहते हो, लेकिन मैं ये नहीं होने दूंगी। भाग जा यहाँ से। यहाँ सिर्फ मैं ही रहती हूँ और किसी को भी अपने आसपास नहीं रहने दूंगी, समझा या नहीं? तोड़ू तेरा घोंसला। ऐसा कहकर तोते ने जो तिनके जमा किए थे वह सब गौरी कौवी चोंच से नीचे गिरा देती है। बेचारा तोता डर के मारे वहाँ से चला जाता है। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं। एक दिन एक रानो चिड़िया उड़ती उड़ती उस जंगल में आ जाती है। अरे वाह, ये पेड़ तो ठीक है, दिखने में भी काफी मजबूत लग रहा है। मैं इसी पर अपना घोंसला बना लेती हूँ। और वैसे भी लगा है इस जंगल में ज्यादा पक्षी नहीं रहते। यह सोचकर रानो चिड़िया अपना घोंसला बनाना शुरू करती है। गौरी कौवी भोजन लेने गई थी, इसलिए कौवी के आने से पहले ही रानो ने अपने लिए एक सुंदर सा घोंसला बना लिया। शाम होते ही गौरी भोजन लेकर वापस आ जाती है। मम्मा मम्मा, वो देखिए, सामने चिड़िया ने अपना घोंसला बना लिया है। अब यह चिड़िया कहाँ से आ गई? मैं अभी जाकर देखती हूँ इसे। पता नहीं है क्या कि यहाँ कोई भी मुझसे पूछे बिना कोई घोंसला नहीं बना सकता। गौरी कौवी गुस्से में चिड़िया के घोंसले की तरफ जाती है। ए चिड़िया, तुमने इस पेड़ पर घोंसला किससे पूछकर बनाया है? बताओ बताओ मुझे। रानो चिड़िया समझ जाती है कि अब यह कौवी उसको वहाँ से भगा देगी। इसी कारण रानो चिड़िया उससे झूठ बोलती है। कौवी बहन, शांत हो जाओ। आज की रात मुझे बस यहाँ गुजार लेने दो, कल सुबह मैं यहाँ से चली जाऊंगी। फिर गौरी कौवी वहाँ से चली जाती है। गौरी कौवी अपने बेटे को भोजन देती है। जब बेटा, अब हमारे घोंसले के आसपास भोजन खत्म हो गया है। कल मुझे भोजन लेने के लिए दूर जाना होगा। मगर मम्मा, मैं अकेला घर में कैसे रहूँगा? अगर मुझे अकेला देकर कोई चील खा गया तो तब मेरा क्या होगा? मम्मा प्लीज मम्मा, आप मुझे अकेला छोड़कर मत जाना। यह सुनकर गौरी कौवी डर जाती है और वह चुप हो जाती है। फिर सुबह हो जाती है। आज गौरी कौवी को भोजन लेने के लिए जंगल से दूर जाना था, लेकिन वह अपने बेटे को अकेला नहीं छोड़ सकी थी। इसलिए वह रानो चिड़िया से मदद मांगने के लिए उसके पास जाती है। चिड़िया, थोड़ी देर के लिए तुम मेरे बेटे के पास बैठ जाओ। मैं भोजन लेने जा रही हूँ। मेरा बच्चा अकेला घर में डर रहा है। मगर गौरी बहन, मुझे आज यहाँ से जाना था। हाँ, अगर आप इतना ही कह रही हो तो मैं यहीं रुक जाती हूँ। ठीक है चिड़िया, मेरे बेटे का अच्छे से ध्यान रखना। फिर गौरी कौवी भोजन की तलाश में दूर चली जाती है। रानो चिड़िया गौरी कौवी के घोंसले में बैठकर उसके बेटे की रक्षा कर रही थी। और फिर कुछ समय बाद आसमान में एक दुष्ट चील आ गया, जिसे देखकर वो दोनों डर गए। बेटा चुप हो जाओ, दुष्ट चील आसमान में घूम रहा है खतरा, हमें बड़ी सावधानी से काम लेना होगा। ये सुनकर जग्गू डर के मारे रानो के पंख में छुप जाता है। अरे ये क्या? इस जंगल में तो कोई पक्षी नजर नहीं आ रहा। चलो दूसरे जंगल जाता हूँ अपना शिकार ढूंढने के लिए। फिर वो चील वहाँ से चला जाता है। थोड़े समय के बाद गौरी कौवी भोजन लेकर आ जाती है। अपने बेटे को डरा हुआ देखकर गौरी रानो से पूछती है, ए चिड़िया, मेरा बेटा इतना डरा हुआ क्यों है? गौरी बहन, आपके जाने के बाद एक बड़ा सा चील आसमान में घूम रहा था। तब मैंने जग्गू बेटा को अपने पंखों में छिपा लिया। मम्मा वो चील बहुत बड़ा था। वो तो रानो आंटी ने मुझे बचा लिया, वरना वो चील हमें मार देता। गौरी यह बात सुनकर बहुत खुश होती है, क्योंकि आज रानो ने उसके बेटे को चील से बचा लिया था। गौरी बहन, अकेले जीना बहुत मुश्किल होता है। हम सब पक्षियों को एक दूसरे की मदद की जरूरत पड़ती है। इसलिए आप बुरा न माने तो मैं यहाँ एक पेड़ पर अपने बनाए हुए घोंसले में रह सकती हूँ क्या?
हाँ रानो चिड़िया, क्यों नहीं। आज से हम दोनों मिलजुल कर रहेंगे और एक दूसरे की हमेशा मदद करेंगे। आज से तुम मेरी दोस्त हो और कभी भी तुम्हें किसी भी चीज की जरूरत पड़े तो तुम बेझिझक मेरे पास आ जाना। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं कि एक दिन जब रानो चिड़िया भोजन की खोज पर जाती है तो उसको वहाँ कागजों का ढेर बड़ा नजर आता है। अरे वाह, यहाँ तो इतने सारे कागज। हम इन कागज से अपना घर भी बना सकते हैं। वैसे भी मेरा घर बहुत कमजोर हो गया है, वह कभी भी टूट सकता है। मैं ऐसा करती हूँ, यह बात गौरी कौवी को बताती हूँ। फिर रानो ढेर सारे कागज लेकर वापस अपने घोंसले में आ जाती है और गौरी से कहती है, गौरी बहन, मैंने दूसरे जंगल में कागजों का ढेर देखा हुआ। वहाँ तो कितने सारे कागज थे। क्यों ना हम उन कागजों से एक कागज का घर बना लेते हैं। और वैसे भी आपका घर भी काफी पुराना हो गया है। मगर चिड़िया, मुझे तो घर बनाना आता ही नहीं है। मैं तो घोंसला ही बहुत मुश्किल से बना पाई हूँ। कोई बात नहीं गौरी बहन, आप मुझे कागज ला कर देना। मैं उन कागजों से एक कागज का घर बना लूंगी और फिर दोनों ऐसा ही करते हैं। गौरी कागज लाकर रानो को देती है और रानो चिड़िया उन कागजों से एक बड़ा सा घर कागज का बना लेती है। अरे वाह रानो, तुमने तो बहुत ही सुंदर घर कागज का बनाया है। अब हम इसमें आराम से रह पाएंगे। अरे मम्मा, रानू आंटी अपने कागज का कितना सुंदर सा घर बना दिया। अगर बारिश हो गई तो यह घर तो पानी में गिर जाएगा और बह जाएगा। फिर हम क्या करेंगे? जग्गू की ये बात सुनकर रानो और गौरी के होश उड़ जाते हैं। अरे गौरी बहन, जग्गू तो बिल्कुल सही कह रहा है। मैंने तो इस बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचा। और वैसे भी बारिश का मौसम आने वाला है। अगर बारिश हो गई तो हम क्या करेंगे? रानू बहन, आप परेशान मत हो। वैसे भी बारिश में अभी काफी दिन बचे हैं। जब तक हम कुछ सोच लेंगे। तभी कालू बादल और बबलू बादल वहाँ बरसात करने लगते हैं। बारिश होते हुए देखकर रानू और गौरी डर जाते हैं। सुनो बादल भैया, आप प्लीज यहाँ पर बरसात ना करें। हमें अभी अपना कागज का घर बनाना है। अगर इस तरह लगातार बरसात होती रही तो हमारे कागज का घर गल जाएगा और हम बेघर हो जाएंगे। तभी कालू बादल बोलता है, पर बारिश तो जरूर होगी। यदि अगर बारिश नहीं हुई तो यह जंगल सूख जाएगा और तुम्हारे पेड़ पौधे भी सूख जाएंगे। फिर तुम ही पक्षी हमसे शिकायत करोगी। इसलिए हमें तो यहाँ मूसलाधार बारिश करनी चाहिए, चाहे कुछ भी हो। कालू बादल की ऐसी कठोर बातें सुनकर तो रानू गौरी बुरी तरह घबरा जाते हैं। नहीं नहीं बादल भैया, हम पर थोड़ा रहम करो। हम इस बारिश में अपने बच्चे को लेकर कहाँ कहाँ भटकेंगे और हमारे पास रहने के लिए दूसरा कोई आसरा नहीं है। इसलिए आपसे विनती करते हैं, हम मजबूर पक्षियों की मदद करो और यहाँ बरसात मत करो। हाँ बादल भैया, रानो चिड़िया बिल्कुल सही कह रही है। इस बारिश में हमें कोई आसरा नहीं देगा। ले देकर हमारे पास बस यही कागज का घर है। रानो और गौरी की बातें सुनकर बबलू बादल का दिल पसीज जाता है। वो उनसे कहता है, ठीक है चिड़िया, तुम परेशान मत हो। हम यहाँ बरसात नहीं करेंगे। तुम अपने बनाए हुए कागज के घर में आराम से रह सकती हो। बादल भैया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने हमारी परेशानी समझी। हम आपका यह एहसान कभी नहीं भूलेंगे। यह सुनकर वो बादल बरसना बंद कर देते हैं। तभी कालू बादल गुस्से में कहता है, अब मैं इस जंगल में कभी भी बारिश नहीं करना चाहूँगा, चाहे यह लोग कितना भी कहें। पर अब इस जंगल में बारिश कभी नहीं होगी। यह कहकर वह बादल गुस्से में वहाँ से चले जाते हैं। फिर रानो चिड़िया और गौरी जग्गू के साथ खुशी खुशी उस कागज के घर में रहने लगते हैं। दोस्तों, आपको हमारी आज की कहानी कैसी लगी? हमारी कहानी को लाइक करें, कमेंट करें और अपनी राय दें। आपके कमेंट और लाइक से हमारे हौसले बढ़ते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका धन्यवाद।